पहले घी गरम कर लो। उसके बाद डालो 3 चम्मच बेसन। इसे थोड़ी देर भून लो। अब आधा पौना कप पानी डाल दो। लम्प्स बने तो उनको तोड़ लो। पानी सूखने लगे तो थोड़ा और पानी डाल दो। थोड़ी चीनी। चम्मच में जो चिपक जाता है ना, ये बहुत अनॉय करता है। इलायची और क्रश किया हुआ ड्राई फ्रूट। रेडी रेडी।